एक समय था यहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ हुआ करती थी, अब तो खाली है। काफ़ी बढ़िया मौसम। अब यहाँ पे मेला तो चला गया, अब यहाँ बाढ़ आएगी, लोग आएंगे बाढ़ देखने। लोकल लोग जो होते हैं ना यहाँ पे, आते हैं बाढ़ देखने। क्योंकि चलते हैं, देखते हैं कहाँ तक पानी आया है। चला जाए आगे, दिखाते चलते हैं आपको संगम का, मतलब कि परेड ग्राउंड का नज़ारा किस तरीके से, जो कि हर तरफ पानी ही पानी है। तो ये देखो, नदी है बहुत दूर लेकिन भरा है यहाँ पे पानी, और लग जाएगी